अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बना रहे हैं वाइट चिकन कौरमा। बहुत ही मज़ेदार होता है ये कम मसालों में बनने वाला कौरमा। चलिए हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने ली है 1 किलो के जितना चिकन। इसको अच्छी तरह से वॉश किया। उसके बाद 2 मीडियम साइज़ की प्याज ली है, उनका पेस्ट बनाया। 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून सूखा धनिया एंड 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर, 5 से 6 अदद हरी मिर्च लिए और आधा कप दही लिए। लहसुन अदरक का पेस्ट बनाएंगे। हमने लिया है सोया चिकन का कुकिंग ऑयल, इसमें ऐड कर दी है चिकन। टेस्ट के साथ सेट कर